हेलो दोस्तों, यूट्यूब चैनल टेक टूल्स रिपोर्ट में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आपका फोन में व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन तो आ रहा है, लेकिन उसका कोई साउंड नहीं हो रहा है, कोई रिंगटोन नहीं बज रहा है। तो कोई बात नहीं दोस्तों, ये वीडियो पूरा देख लीजिए, आपको इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल जाएगा। दोस्तों, वीडियो को कहीं पे भी स्किप ना करके पूरा देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पे कुछ सेटिंग्स होता है जिसमें छेड़खानी की वजह से ये प्रॉब्लम होता है। आपको वो सारे सेटिंग्स फोन में ठीक करना है, तो ही फोन में ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो हेलो दोस्तों, मैं हूँ रवि राय। अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ ये वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें व्हाट्सएप ओपन करना है। व्हाट्सएप ओपन करने के बाद राइट अपर कॉर्नर में देखिए एक थ्री डॉट का ऑप्शन है, इस पे हमें टैप करना है। फिर नीचे चले आइए, यहाँ पे देखिए एक सेटिंग का ऑप्शन है, इस पे हमें टैप करना है। फिर नीचे देखिए नोटिफिकेशंस का एक ऑप्शन है, इस पे हमें टैप करना है। फिर यहाँ पे देखिए लिखा है कॉन्वर्सेशन टोन्स। आपको यहाँ पे चेक करना है ये बटन ऑफ है या ऑन है। अगर ये बटन ऑफ है तो आपको ऑन कर देना है। अगर ये बटन ऑफ रहेगा तो नोटिफिकेशन आने का कोई भी साउंड नहीं होगा या फिर रिंगटोन नहीं बजेगा। तो इसको हमें ऑन रखना है। रुकिए दोस्तों, अभी मत जाना, क्योंकि और कुछ सेटिंग्स है जिसकी वजह से भी नोटिफिकेशन का रिंगटोन नहीं बजते हैं। फिर यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है नोटिफिकेशन टोन, इस पे हमें टैप करना है। यहाँ पे आपको एक चीज चेक करना है, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है नॉन। अगर ये ऑप्शन को हम लोग सिलेक्ट करेंगे तो नोटिफिकेशन का कोई भी साउंड नहीं होगा। अगर ये ऑप्शन सिलेक्टेड है तो इसको हटाकर हमें यहाँ पे देखिए बहुत सारे रिंगटोन है, कोई भी रिंगटोन को हमें सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं डिफॉल्ट रिंगटोन ही रखूंगा, तो इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ। तो यहाँ पे रिंगटोन सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए ओके लिखा हुआ है, इस पे हमें टैप कर देना है। फिर हमें नीचे चले आना है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है ग्रुप्स, यहाँ पे भी देखिए लिखा हुआ है नोटिफिकेशन टोन, इस पे भी हमें टैप करना है। फिर यहाँ पे भी आके वही चेक करना है कि यहाँ पे नॉन सिलेक्टेड है या फिर नहीं है। अगर सिलेक्टेड है तो उसको अनसिलेक्ट करके यहाँ पे कोई भी रिंगटोन पे सिलेक्ट करके यहाँ पे ओके पे टैप कर देना है। फिर दोस्तों नीचे देखिए लिखा है रिंगटोन, इस पे भी हमें टैप करना है। यहाँ पे भी हमें ये चेक करना है कि यहाँ पे नॉन सिलेक्ट किया हुआ है या नहीं। अगर नॉन सिलेक्टेड है तो उसको हटाकर यहाँ पे कोई भी रिंगटोन आप रख सकते हैं। बस दोस्तों, व्हाट्सएप में हमें इतना ही करना है, लेकिन फ़ोन में भी हमें एक सेटिंग करना है। चलिए मैं दिखा देता हूँ। बैक चलते हैं। हमें फ़ोन की सेटिंग में जाना है। ये रहा मेरा फ़ोन में सेटिंग, तो इस पर टैप करना है। दोस्तों, यहाँ पे आपको एक चीज समझना होगा, फोन तो दोस्तों अलग अलग कंपनी का हो सकता है। कोई वीवो का फोन यूज कर रहे, कोई रियलमी का, तो कोई पोको का या फिर कोई और कंपनी का। लेकिन हर कंपनी का फोन की सेटिंग में एक ही टाइप से सब कुछ लिखा हुआ रहेगा, ऐसा नहीं है। तो अब मैं आपको कुछ ऑप्शंस बता रहा हूँ, इनमें से किसी एक ऑप्शन को आपकी फोन में ढूंढना है। नंबर 1 है साउंड का ऑप्शन, नंबर 2 वॉल्यूम का ऑप्शन, नंबर 3 नोटिफिकेशन सेटिंग, नंबर 4 रिंगटोन सेटिंग। ये 4 ऑप्शन में से आपको एक ऑप्शन को आपके फोन में ढूंढना है। तो मेरा फोन में देखिए क्या लिखा है। मेरा फोन में यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है साउंड, तो इस पे मैं टैप करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है मीडिया वॉल्यूम, मतलब हम लोग जो फोन में वीडियो देखते हैं, गाना सुनते हैं, उसका साउंड है मीडिया वॉल्यूम। तो इससे हमें कोई लेना देना नहीं है। फिर देखिए कॉल वॉल्यूम, इससे भी हमें कोई लेना देना नहीं है। फिर देखिए रिंग वॉल्यूम। यहाँ पे भी दोस्तों बता दूं, आपके फोन में रिंगटोन वॉल्यूम या फिर नोटिफिकेशन वॉल्यूम लिखा हुआ आ सकता है। तो ये वॉल्यूम को हमें चेक कर लेना है कि ये ऐसा है या फिर बढ़ा हुआ है। ये लाइन को अगर हम खींच के 0 कर देंगे तो फोन में कोई भी रिंगटोन नहीं बजेगा, चाहे वो फोन कॉल का हो या फिर नोटिफिकेशन का हो। तो आपके फोन में ये चेक कर लेना है कि ये लाइन 0 पे है या फिर बढ़ा हुआ है। अगर 0 पे है तो इसको आपको इस तरह खींच के बढ़ा देना है। तो दोस्तों, ये सब सेटिंग को आप अगर फोन में ठीक कर लेंगे तो फोन में नोटिफिकेशन साउंड ना होने का प्रॉब्लम को आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी जरूर कमेंट करके बताना। तो आज के लिए इतना ही। थैंक यू, बाय बाय।